ये जी मेहरान के अंदर कटाई में आवाज़ आती थी और सीधे चलने में आवाज़ आती थी। जब हमने इसका एक्सल खोला तो क्या देखते हैं, इसका ये आउटर भी ख़राब है, ये आउटर इसका आवाज़ कर रहा है। इसके बाद ये इसका इनर है, जब इनर को चेक किया गया तो इनर के अंदर प्ले भी है और इसके अंदर से भी आवाज़ आ रही थी। तो ये दोनों एक्सल अभी हमने इनर भी और आउटर, ये इनर है और ये आउटर है, ये दोनों ख़राब है, दोनों चेंज करेंगे। तो ये कस्टमर लेके आए डालने के लिए, तो ये मेहरान का अपना नहीं, तो हम इनको ये रेकमेंड नहीं करेंगे कि ये नहीं डालना। अच्छा, इसके बाद हम इसका आउटर और इनर बेस्ट क्वालिटी चाइना में डालेंगे, ज़बरदस्त चलता है और ये जो है ये ज़्यादा टाइम नहीं निकालता। ये जो हम चाइना का डालेंगे बेहतरीन चलेगा और कोई मसला नहीं करेगा। अलशीब ऑटो केयर, EFI इलेक्शन एंड कार इसी, गुजरांवाला रोड, जिन्ना चौक, हाफिजाबाद। ये कस्टमर हमारे पास आए हैं मीरपुर आज़ाद कश्मीर से। तो